Hello friends, how are you all? Hope you all are doing well. So welcome back to my channel Learn with Ditya. फ्रेंड्स, बॉडी में ऐसे बहुत सारे एक्टिविटीज़ होते हैं, ऐसे बहुत सारे चीज़ होते हैं जिनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं हमें नहीं पता। ठीक है, तो आज हम लोग वही चीज़ सीखने वाले हैं कि इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, बॉडी साउंड्स को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। ठीक है, तो अभी तक फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके ज़रूर से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप लोगों को ऐसी ही वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इज़ छींक। छींक आना, छींक आने को हम लोग बोलते हैं स्नीज़। ठीक है, अगर आप इसका कोई भी एक सेंटेंस बनाना चाहो, जैसे मुझे बहुत ज़्यादा छींक आ रही है, ठीक है, तो आप इसको इंग्लिश में कैसे बोलोगे? आई एम स्नीजिंग अ लॉट। आई एम स्नीजिंग अ लॉट। ठीक है, नेक्स्ट है खांसी। जब हम लोग खांसी होती है, जब बहुत ज़्यादा किसी को खांसी होती, खांसी आना होता है, ठीक है, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं कफ। क्या बोलते हैं? कफ। चलिए इसका भी एक सेंटेंस देख लेते हैं। वह खांस रहा है, वह खांस रहा है, तो रहा है ही इज़ कफिंग। ही इज़ कफिंग। ठीक है, नेक्स्ट है जवाई। जवाई या उबासी। ठीक है, जब भी जवाई कोई लेता है उसको इंग्लिश में कहते हैं यान। क्या कहते हैं? यान। ठीक है, जैसे एक सेंटेंस ले लेते हैं, वह कक्षा में उबासी लेता है। वह कक्षा में उबासी लेता है, मतलब जब भी वो क्लास में बैठता है तो उसकी नींद हो सकती है पूरी ना हुई हो तो वो उबासी लेता है, तो उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? ही यार्न ड्यूरिंग द क्लास। ही यार्न ड्यूरिंग द क्लास। ठीक है, नेक्स्ट है ढकार। ढकार आना को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं बेल्च। क्या बोलते हैं? बेल्च। तो जैसे हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं, हम खाना खाने के बाद ढकार लेते हैं। हम खाना खाने के बाद ढकार लेते हैं। वी बेल्च आफ्टर ईटिंग द फूड। वी बेल्च आफ्टर ईटिंग द फूड। ठीक है, नेक्स्ट है फूंक मारना। जब हम लोग फूंक मारते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ब्लो। क्या बोलते हैं? ब्लो। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो। फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो, तो उसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलेंगे? ब्लो आउट द कैंडल। फूंक मारकर को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ब्लो आउट। ब्लो आउट द कैंडल। ठीक है, नेक्स्ट है खर्राटे। जब भी कोई खर्राटे लेता है, ठीक है, खर्राटे लेने को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? स्नोर। क्या बोलते हैं? स्नोर। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मैं ज़ोर ज़ोर से खर्राटे ले रहा था। मैं ज़ोर ज़ोर से खर्राटे ले रहा था। आई वॉज स्नोरिंग लाउडली। आई वॉज स्नोरिंग लाउडली। आप कुछ और भी एग्जांपल्स लेके बना सकते हैं इसको, ठीक है, लेकिन खर्राटे को इंग्लिश में स्नोर कहते हैं। नेक्स्ट है जब ठंडी का दिन रहते तो हमारे दांत किटकिटाते हैं। ठीक है, तो दांत किटकिटाना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ग्राइंड द टीथ। ग्राइंड द टीथ। दांत किटकिटाना को क्या बोलते हैं? ग्राइंड द टीथ। जैसे मेरे दांत किटकिटा रहे हैं। मेरे दांत किटकिटा रहे हैं, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं, मेरे दांत ठंड से किटकिटा रहे हैं। माई टीथ आर ग्राइंडिंग विथ कोल्ड। ठीक है, नेक्स्ट है कहरना। कहरना को इंग्लिश में बोलते हैं ग्रोन। ठीक है, जब कोई दर्द से बहुत कहरता है उसको हम लोग ग्रोन बोलते हैं। ठीक है, तो अगर हम लोग इसका कोई सेंटेंस बनाना चाहे, जैसे वह दर्द से कहर रहा था। वह दर्द से कहर रहा था, इसको इंग्लिश में हम लोग कैसे बनाएंगे? ही वॉज ग्रोइंग विथ पेन। ही वॉज ग्रोइंग विथ पेन। ठीक है, नेक्स्ट है हिचकी। हिचकी आना। ठीक है, इसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? हिकअप। इसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? हिकअप। जैसे कि हम लोग एक सेंटेंस लेते हैं, मुझे रोज़ हिचकियाँ आती है। मुझे रोज़ हिचकियाँ आती है। ठीक है, तो इसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलेंगे? आई हिकअप एवरी डे। आई हिकअप एवरी डे। नेक्स्ट है चुटकी बजाना। जैसे हम लोग चुटकी बजाते हैं उसको बोलते हैं स्नैप द फिंगर। क्या बोलते हैं? स्नैप द फिंगर। जैसे कि तुम्हें चुटकी नहीं बजाना चाहिए। तुम्हें चुटकी
नहीं बजाना चाहिए। You should not snap your finger. You should not snap your finger. ठीक है। नेक्स्ट है उंगलियां चटकाना। जब हम लोग उंगलियां फोड़ते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में? क्रैकिंग द नैकल्स। ठीक है, क्रैकिंग द नैकल्स। तो चलिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। वहाँ उंगलियां चटका रहा था, वहाँ उंगलियां चटका रहा था। He was cracking the knuckles. He was cracking his knuckles. कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है उल्टी। उल्टी को आप जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हम लोग वोमिटिंग बोलते हैं। तो जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, मुझे उल्टी आ रही है, मुझे उल्टी आ रही है, मुझे उल्टी जैसा लग रहा है। आई एम फीलिंग वोमिटिंग, आई एम फीलिंग वोमिटिंग। सो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा और आप लोग इसका यूज़ अपनी डे टू डे लाइफ में करोगे। जब आप इस तरह की इंग्लिश बोलोगे तो एक अच्छा खासा इम्प्रेशन पड़ेगा कि आपको इन सारी की भी इंग्लिश आती है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।